आपको पता है आज चेरी खो गया था। इसको मैं अपने साथ शॉप पर ले गया और सिर्फ 2 मिनट के लिए मेरी नज़र हटी और ये खो गया। और देखो कहाँ मिला आज, ये कहाँ छुप के बैठा था ये। मतलब आप सोच नहीं सकते क्या जगह थी। देखो पूरी शॉप में ढूंढ लिया मैंने, कहीं नहीं मिला। फिर मैंने अपने काउंटर की टेबल चेक करी, देखो इसके अंदर कहाँ छुप के बैठा था। कैसे, कोई आवाज़ नहीं, कुछ नहीं करता, चुपचाप बैठा है। क्या यार, शैतान नटखट सा है ये। आगे पता नहीं कितना तंग करेगा। देखते रहते हैं। स्टे ट्यून्ड।